गर्मी गाइस तो हम चंडीगढ़ आए हुए हैं गर्मी और यहाँ पे गर्मी बहुत ही ज़बरदस्त गर्मी है और बस बहुत ही थोड़ा सा गाड़ी के बैरिंग में प्रॉब्लम आ गई थी, तो हम लोग चंडीगढ़ आए हैं। यहाँ पे यहाँ पे गर्मी बहुत ख़तरनाक किस्म की गर्मी है गाइस। ये देखिए आप, बहुत शाबाश है इन लोगों को जो यहाँ पे काम करते हैं। इस समय यहाँ पे 50 टेम्परेचर होगा कम से कम 47 की 50 होगा दिन में तो 47 के करीब होगा टेम्परेचर यहाँ पे। अभी तो मेरे को तो लगता है मेरी गॉगल भी थी गर्म हो चुकी है। अभी मैंने इंजन खोला ना गाड़ी का और उसमें से इतनी गर्मी निकल रही है ना, मतलब कि कुछ टच भी नहीं कर पा रहे, इतना गर्म। यार यहाँ पे लोग कैसे सर्वाइव कर रहे हैं, बहुत मुश्किल है। हमारे भी जो है पर आना भी जरूरी था गैस, कहीं रास्ते में बैरिंग ख़राब होता तो फिर बड़ा मुश्किल था। इसलिए मोबाइल हाँ इसकी हब में से कैसे निकालते होंगे बैरिंग को? रात में निकालेंगे। बड़ा भारी टाइम लग गया यार खोलने के लिए, है ना? हैं? गर्मी है। इसमें स्पेस होता है पेच ऊपर निकलने के लिए?
बेटा इससे बड़ी गोटी देखा अपनी यार 60 नंबर वो नहीं मिल रही बेटा, इसको ही लगनी है। गाइस हमने यहाँ पे इसकी जो ये हब है वो चेंज कर दी है, क्योंकि इसमें बैरिंग नहीं होता, पूरा हब ही होता है। वो हब हमने यहाँ पे चेंज कर दी है और अभी इसकी फ़िटिंग कर रहे हैं। और ये साथ में जो सामान लेके आए हैं इसमें जो है वो कूलेंट भी है और इंजन ऑयल भी है, गियर ऑयल। एक्चुअली गियर ऑयल जो है वो काफ़ी टाइम से बदलवाया नहीं हुआ है, तो मैंने कहा उसको भी चेंज करवा देते हैं। हाँ जी, हाँ जी, खोल रहा। खोल दिया। कैसी लग रही है गर्मी? बहुत गर्मी है ना? पानी की बोतलें भी ख़त्म होने पे फिनिश। गैस हमारी गाड़ी का जो काम है वो कंप्लीट हो गया है और उसके बाद हम लोग आए हैं खाना खाने के लिए, क्योंकि पूरा दिन लग गया, बहुत गर्मी थी और खाने का जो था बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था, लेकिन फिर भी चलो थोड़ा थोड़ा जो है वो खा लेते हैं, क्योंकि गर्मी से बहुत परेशान हुए। इतना टेम्परेचर हमने बहुत टाइम बाद देखा है, इतना टेम्परेचर, बहुत टेम्परेचर है। तो गैस अपने घर में रहें और सुरक्षित रहें। तो अब अपने ब्लॉग को हम लोग यहीं पे जो है वो फिनिश करते हैं। गाइस हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।